English translation of VCD number 104, clarified on 26 November 2003 at Indraprastha, Delhi. अब व्यक्तवाणी चल रही थी 15/11/2003 की। The Avyaktavani dated 15/11/2003 was being narrated. चौथा पेज का आज। It is the beginning of the fourth page. तुम्हारी का दादी के लिए बोला। इसको भी उमंग आता है, संकल्प आता है विदेशियों की सेवा करने का। It was said for Dadi Kumarka, she also has the zeal and the thought to serve the foreigners. Busy करने का तरीका अच्छा है। It is a good method to keep them busy. किसका? विदेशियों को, स्वदेशियों को busy करने का तरीका कुमारका दादी का अच्छा है। Whose? Dadi Kumarka has a good method to keep the foreigners and the Swadeshis busy. Bhakti Marg ke adambaron mein busy kar denge to gyan ki or se buddhi hat jayegi. If she makes them busy in the ostentations of the path of bhakti, their intellect will be diverted from the knowledge. Achha hai, ye nimitta hai na. It is good. She is an instrument, isn't she? किस बात के? कुमारका दादी निमित्त है ना? किस बात के निमित्त है? For what? दादी कुमारका is an instrument, isn't she? She is an instrument for what? ज्ञान से हटाने और भक्ति में, भक्ति के आडंबरों में बुद्धि को उलझाने के लिए निमित्त है ना? She is an instrument to divert the intellect of others from knowledge and engage it in the ostentations of the path of bhakti, isn't she? Achha. Sabhi urti kala wale ho? Achha. Are all of you with the flying stage? Urti kala fast kala hai. The flying stage is a swift stage. चलती कला, चढ़ती कला, ये कोई फास्ट कला नहीं है। The walking stage or the climbing stage isn't a swift stage. उड़ती कला फास्ट भी है और फर्स्ट लाने वाली भी है। The flying stage is fast and it also enables you to come first. अच्छा, माताएं क्या करेंगी? अच्छा, what will the mothers do? जो भी माताएं हैं, उनका क्या काम है? पहला पहला, अपनी हमजिंस को जगाओ। What is the very first task of the mothers? Awaken your hamjins, meaning those of the same category. किसको जगाओ? Awaken whom? जो माताओं की हमजिंस माताएं हैं, माना हमजिंस माताएं कुंभकर्णी निद्रा में सोई पड़ी हैं, उनको जगाओ। The hamjins of the mothers, meaning the hamjins mothers, are sleeping in the sleep of Kumbhakaran. Wake them up. कम से कम माताएं कोई उलहना देने वाली नहीं रह जाए। At least none of the mothers who complain should be left. क्योंकि माताओं की संख्या सदा ज्यादा होती है। It is because the number of mothers is always big. बाप दादा को खुशी होती है और इस ग्रुप में सभी की संख्या अच्छी आई है। बाप दादा is pleased and in this group there is a good number of all groups. कुमारों की संख्या भी अच्छी आई है। A good number of kumars, meaning bachelors, have also come. देखो कुमार अपने हमजिंस को जगाओ। Look, kumars, awaken your hamjins. माने कुमार कुमारों को जगाएं और माताएं माताओं को जगाएं।
It means the kumars should awaken the kumars and the mothers should awaken the mothers. अच्छा है। It is good. कुमार ये कमाल दिखावे कि स्वप्न मात्र पवित्रता में परिपक्वता है। The kumars should show this wonder that they are firm in purity even in their dreams. बाप दादा विश्व में चैलेंज करके बताए कि ब्रह्मा कुमार यूथ कुमार डबल कुमार है ना? Bab Dada should be able to challenge the world. The Brahma Kumars, Youth Kumars are double Kumars, aren't you? Brahma Kumar bhi hai aur sharir mein bhi Kumar hu. You are Brahma Kumars and physically too you are Kumars. Brahma ke bacche Brahma Kumar bhi ho aur sharir se bhi Kumar ho. You are Brahma Kumar, that is the child of Brahma. And physically too, you are Kumars. तो पवित्रता की परिभाषा प्रैक्टिकल में हो. So there should be the definition of purity in practice. तो आर्डर करें आपको चेक करें पवित्रता के लिए. Should I give an order to check you in purity? आर्डर करें. Should I order? इसमें कोई कुमार हाथ नहीं उठाए रहे हैं. Some Kumars aren't raising their hand for this. इस बात के लिए. For what? कि हमारी पवित्रता की चेकिंग हो जाए. That their purity can be checked. मशीनें होती हैं चेक करने की. There are machines to check this. स्वप्न तक भी अपवित्रता हिम्मत नहीं रखे. कुमारियों को भी ऐसे. Impurity shouldn't dare to come even in your dreams. The same is for the Kumaris too. Kumari arthat pujya pavitra aur kumari. A Kumari means the one who is worship worthy and pure. Kumaro kumariyan ye baap dada ko promise kare ki hum sabhi itne pavitra hain jo sapne mein bhi sankalp nahi aa sakta. Kumars and Kumaris should promise Bab Dada, all of us are so pure that we can't have an impure thought even in our dream. Tab Kumar aur Kumariyon ki pavitrata ceremony manayenge. It is only then that the purity ceremony of Kumars and Kumaris will be celebrated. Abhi to thoda thoda hai. Kya hai? Now there is a little. What is there? संकल्प मात्र में भी अपवित्रता है और स्वप्न में भी अपवित्रता थोड़ा थोड़ा है. There is slight impurity in thoughts as well as dreams. ये बात बाप दादा को पता है. बाप दादा knows about it. अपवित्रता की अविद्या हो क्योंकि नया जन्म लिया ना. There should be the ignorance of impurity because you have had a new birth, haven't you? अपवित्रता आपके पास्ट जन्म की बात है ऐसा अनुभव हो. यू शुड फील इम्प्यूरिटी इज समथिंग ऑफ माई पास्ट बर्थ. मर्जीवा जन्म जन्म ही ब्रह्मा मुख से पवित्र जन्म है तो पवित्र जन्म की मर्यादा बहुत आवश्यक है. दिस इज योर बर्थ इन विच यू डाई वाइल बीइंग अलाइव. योर वेरी बर्थ इज अ प्योर बर्थ थ्रू द माउथ ऑफ ब्रह्मा. So the code of conduct of the pure birth is very essential. Kumar kumariyon ko ye jhanda lehrana chahiye. Kumars and kumaris should hoist this flag. Kaun sa jhanda? Which flag? Kumar kumariyon ko ye pavitrata ka jhanda lehrana chahiye. Pavitra hain. Pavitra sanskar vishw mein phailayenge. The Kumars and Kumaris should hoist this flag of purity, thinking, "We are pure, and we will spread pure sanskars in the world." ये नारा लगे. You should call out this slogan. सुना कुमारियों ने? Did the Kumaris hear this? देखो, कुमारियाँ कितनी हैं? Look, there are so many Kumaris. अभी देखेंगे कुमारियाँ ये आवाज फैलाती हैं या कुमार फैलाते हैं? Now we shall see whether the Kumaris or the Kumars spread this voice. Brahma ko follow karo. Follow Brahma. Apavitrata ka naam nishan nahi.
There shouldn't be the name and race of impurity. ब्राह्मण जीवन माना यह जीवन है. This is what Brahmin life means. माताओं में भी मोह है तो पवित्रता है. Mothers too have impurity if they have attachment. माताओं का मुख्य विकार कौन सा होता है? मोह का होता है. अगर है मोह तो अपवित्रता ही कहेंगे. Which is the main vice in mothers? The vice of attachment. If they have attachment, it will be called impurity itself. माताएं भी ब्राह्मण है ना? The mothers are also Brahmins, aren't they? तो ना माताओं में ना कुमारियों में और ना कुमारों में ना अधर कुमारियों में. So, they should neither be present in mothers nor in kumaris, neither in kumars nor in other kumaris. ब्राह्मण माना ही है पवित्र आत्मा. A Brahmin itself means a pure soul. अपवित्रता का अगर कोई कार्य होता भी है तो ये बड़ा पाप है. If at all you perform any impure task, it is a great sin. इस पाप की सजा बहुत कड़ी है. The punishment for this sin is very severe. ऐसे नहीं समझना, ये तो चलता ही रहता है. थोड़ा बहुत तो चलेगा ही. नहीं, डोंट थिंक दैट इट इज अलाउड. अ लिटिल विल डू. नो, ये फर्स्ट सब्जेक्ट है. दिस इज द फर्स्ट सब्जेक्ट. नवीनता ही पवित्रता की है. द वेरी नोवेल्टी इज प्यूरिटी. ब्रह्मा बाप ने अगर गालियां खाई तो पवित्रता के कारण खाई. The father Brahma was criticized only because of purity. हो गया. Don't say it just happened. जो हो गया सो हो गया. ऐसे नहीं छूटेंगे. You won't be excused thinking whatever happened has happened. इसमें अलबेले नहीं बनो. Don't be careless in this. कोई भी ब्राह्मण चाहे सरेंडर है, चाहे सेवादारी है, चाहे प्रवृत्ति वाला है, इस बात में धर्मराज भी नहीं छोड़ेगा. धर्मराज वोंट लीव एनी ब्राह्मण फॉर दिस, वेदर ही इज सरेंडर्ड, अ सर्विसेबल वन और अ हाउस होल्डर. ब्रह्मा बाप भी धर्मराज को साथ देगा. द फादर ब्रह्मा विल ऑल्सो सपोर्ट धर्मराज. इसलिए कुमार कुमारियां कहां भी हों, मधुबन में हों, सेंटर पर हों. This is why no matter where the Kumars and Kumaris are, be it in Madhuban or at the center. लेकिन इसकी चोट संकल्प मात्र की चोट बहुत बड़ी चोट है. It's suffering even in the thoughts. It is a big suffering. गीत गाते हो ना, पवित्र मन रखो, पवित्र तन रखो. You sing the song, keep your mind pure, keep your body pure. ये गीत आपका है ना? This is your song, isn't it? तो मन पवित्र है तो जीवन पवित्र है. So when your mind is pure, your life is pure. इसमें हल्के नहीं होना. थोड़ा सा कर लिया, क्या बात है? Don't take this lightly, saying, what does it matter if we did it a little? थोड़ा नहीं, बहुत है. It isn't little, it is a lot. बाप दादा ऑफिशियल इशारा दे रहा है. बाप दादा इज गिविंग यू एन ऑफिशियल वार्निंग. इसमें बच नहीं सकेंगे. यू वोंट बी एबल टू एस्केप दिस. इसका हिसाब किताब अच्छी तरह से लेंगे. यू विल टेक दिस इनटू अकाउंट वेरी क्लियरली. किसका है? इम्प्योरिटी का हिसाब किताब अच्छी तरह से लेंगे. वॉट? ही विल टेक इम्प्योरिटी इनटू अकाउंट वेरी क्लियरली. कोई भी हो, चाहे सरेंडर हो, नॉन सरेंडर हो, सेवाधारी हो, सबको पक्का इशारा दे रहे हैं. बीट एनी वन, वेदर ही इज सरेंडर्ड, नॉन सरेंडर्ड और अ सर्विसेबल वन, ही इज गिविंग अ फाइनल वार्निंग टू एवरी वन. इसलिए सावधान. सो बी कॉशियस. अटेंशन. अटेंशन. सुना सभी ने ध्यान से? Did all of you listen to it carefully? Dono kaan khol ke sunna. Listen with both your ears wide open.
वृत्ति में भी टचिंग न हो। किस बात की? There shouldn't be its touching even in the vibrations. Of what? अपवित्रता की। Of impurity. दृष्टि में भी टचिंग नहीं, संकल्प में नहीं, तो वृत्ति दृष्टि क्या है? There shouldn't be its touching in your vision either. When it shouldn't be even in your thoughts, then how can it be there in your vibrations or vision? क्योंकि समय संपन्नता का समीप आ रहा है। It is because the time for becoming complete is coming close. बिल्कुल प्योर बनने का है। You have to become completely pure. उसमें ये चीज तो पूरा ही सफेद कागज पर काला दाग हो जाएगा। If you have this impurity, it is like a black mark on a white piece of paper. अच्छा, सभी जहाँ जहाँ से भी आए हैं, सब तरफ से आए हुए बच्चों को मुबारक हो। अच्छा, from wherever all of you have come, congratulations to the children who have come from everywhere. सेवा का टर्न कर्नाटक का, अच्छा चांस है। It is the turn of Karnataka to do service. This is a good chance. कर्नाटक के सेवाधारी उठो। The serviceable ones from Karnataka, stand up. बहुत सेवाधारी आ गए हैं। Many serviceable ones have come. आधी सभा तो कर्नाटक वालों की है। Half of the gathering is from Karnataka. बहुत अच्छा। Very good. कोई ने कहा 2,500 कर्नाटक वाले हैं। Someone said there are 2,500 people from Karnataka. अच्छा है। It is good. बुद्धि अच्छी है। You have a good intellect. इनकी वृद्धि भी अच्छी है। 15/11/2003 की अव्यक्तवाणी का 5वां पेज। There is good expansion too. 5th page of the Avyaktavani dated 15/11/2003. तो विधि और वृद्धि दोनों का बैलेंस रखने वाले हो। You are those who keep a balance of both the method and the expansion. अभी कर्नाटक ने नाटक में हीरो पार्ट नहीं बजाया है। कर्नाटक hasn't played a hero part in the drama yet. नाम ही है कर्नाटक, नाटक करने वाले। The very name is कर्नाटक, those who perform a drama, नाटक। तो नाटक में भी हीरो पार्ट करने वाले। And in the drama too, those who play a hero part. तो हीरो पार्ट नहीं बजाया है। So you haven't played a hero part. संख्या अच्छी है, उसकी मुबारक है। The number is good. Congratulations for that. अभी कोई हीरो पार्ट बजाओ जो किसी जोन ने नहीं किया हो। Now play a hero part that no other zone has played yet. लाख को इकट्ठा करना ये तो कॉमन बात हो गई। To gather lakhs of people is something common. कोई नवीनता करके दिखाओ जो सभी हियर हियर करें। Now do something new so that everyone applauds. कर सकते हैं, लेकिन अभी गुप्त हैं, प्रत्यक्ष नहीं हुए हैं। You can do it. However, you are hidden now. You haven't been revealed yet. तो टीचर्स करना है ना? So teachers, you have to do this, don't you? कोई हीरो पार्ट करके दिखाओ। Play a hero part. सेंटर खोलो, गीता पाठशाला खोलो, ये तो कॉमन बातें हो गई। Opening a center or a Gita Pathshala is something common. अब नई बात करके दिखाओ। Now do something new. तो पांडव करेंगे ना नई बात? So the Pandavs will do something new, won't you? नई बात करेंगे ना? You will do something new, won't you? हाँ। Yes. अच्छे अच्छे पुराने पुराने सर्विसेबल हैं। There are very good old serviceable children. तो करो कमाल जो सारा जोन तालियां बजावे। Perform wonders so that all the zones applaud. बाप दादा की कर्नाटक में उम्मीदा बहुत है। बाप दादा has many hopes in those from कर्नाटक। लेकिन अभी उम्मीदों के तारे हैं। However, you are the stars of hope now. उम्मीदों के तारे से सफलता के तारे प्रत्यक्ष हो जाओ।
फ्रॉम बीइंग द स्टार्स ऑफ होप बी रिवील्ड एज द स्टार्स ऑफ सक्सेस। होना है, ठीक है, टीचर से भी बहुत है। यू हैव टू बिकम दिस, इज दिस ऑल राइट? देर आर ऑल्सो मेनी टीचर्स। तो सिर्फ टीचर्स हाथ उठाओ। जस्ट द टीचर्स रेज योर हैंड। देखो कितनी टीचर्स हैं। लुक देर आर सो मेनी टीचर्स। पांडव भी हैं। देर आर द पांडव्स टू। जोन के हेड भी है ना, वो भी हाथ उठाओ। देर आर ऑल्सो द हेड्स ऑफ द जोन्स। यू ऑल्सो रेज योर हैंड। देखो कितने हैंड्स हैं। लुक देर आर सो मेनी हैंड्स। बहुत अच्छे अच्छे हैंड्स हैं। देर आर वेरी गुड हैंड्स। लेकिन सिर्फ अभी पर्दे के अंदर हैं। बट दे आर बिहाइंड द कर्टन एट द मोमेंट। स्टेज पर नहीं आए हैं। दे हैवंट कम ऑन द स्टेज येट। अच्छा, मुबारक। अच्छा, कॉन्ग्रेचुलेशंस। इंदौर कन्या छात्रावास की कुमारियों से। टू द कुमारीज ऑफ द इंदौर गर्ल्स हॉस्टल। कुमारियां अभी कमाल करेंगी या सिर्फ डांस करेंगी? विल द कुमारीज परफॉर्म वंडर्स नाउ और विल यू जस्ट डांस? क्योंकि ब्रह्मा कुमारियों में कुमारियां डांस बहुत करती हैं। इट इज बिकॉज द कुमारीज अमंग द ब्रह्मा कुमारीज डांस अ लॉट। तो पूछा। सो इट वॉज आस्क्ड। इंदौर जोन की कुमारियां अभी कमाल करेंगी या सिर्फ डांस करेंगी? विल द कुमारीज ऑफ द इंदौर जोन परफॉर्म वंडर्स नाउ और विल यू जस्ट डांस? अभी जितनी छोटी उतनी कमाल करके दिखाओ। नाउ द यंगर यू आर परफॉर्म वंडर्स टू दैट एक्सटेंट। छोटी कुमारी चैलेंज करें। यंग कुमारीज शुड चैलेंज अदर्स। अनुभव के आधार से चैलेंज करें। यू शुड चैलेंज ऑन द बेसिस ऑफ योर एक्सपीरियंस। तो सब लोग प्रभावित हो जाते हैं। सो एवरीवन इज इम्प्रेस्ड। अच्छा है। इट इज गुड। अपनी जीवन को सेफ यह तो कर लिया है। यू हैव नो डाउट मेड योर लाइफ सेफ। क्या? वॉट? इंदौर जोन की कुमारियों ने अपने जीवन को सेफ तो कर लिया है। द कुमारीज ऑफ द इंदौर जोन हैव नो डाउट मेड देयर लाइफ सेफ। दुनिया के संग के रंग से बच गई हो। यू हैव बीन प्रोटेक्टेड फ्रॉम द कलर ऑफ द कंपनी ऑफ द वर्ल्ड। अभी आपस में ऐसे प्लान बनाओ। नाउ मेक सच प्लान्स अमंगस्ट योरसेल्व्स। कोई सेवा का नया प्लान सोचो। थिंक ऑफ अ न्यू प्लान फॉर सर्विस। कि छोटे होते भी कमाल का प्लान करा के बना करके दिखाएंगे। सो दैट इवन दो यू आर यंग यू मेक वंडरफुल प्लान्स एंड प्रूव योरसेल्व्स। कर सकते हैं। यू कैन डू इट। देखो जब स्थापना हुई तो छोटी छोटी कुमारियों ने ही कमाल की ना। लुक व्हेन द एस्टैब्लिशमेंट टुक प्लेस इट वाज द यंग कुमारीज हु परफॉर्म वंडर्स डिडंट दे। मुरली में भी क्या बोला? व्हाट वाज सेड इन द मुरली टू? छोटी छोटी कुमारियां बड़े बड़े भीष्म पितामहों को बाण मार करके दिखाएं। द यंग कुमारीज शुड शूट द एरोज ऑफ नॉलेज एट बिग गुरुज लाइक भीष्म पितामह। मारे भी है। दे हैव ऑल्सो डन दैट। आप भी कोई कमाल का प्लान बनाओ। अच्छा है। यू टू शुड मेक अ वंडरफुल प्लान। इट इज गुड। संग अच्छा है, वातावरण अच्छा है, सेफ्टी भी अच्छी है, समय भी है। यू हैव गुड कंपनी, अ गुड एटमोसफियर, यू हैव गुड सेफ्टी एंड यू ऑल्सो हैव टाइम। तो अभी प्लान बनाना। सो मेक अ प्लान नाउ। ठीक है ना? ऑल राइट। बनाएगी प्लान? विल यू मेक प्लान्स? ऐसा प्लान बनाओ जो बड़े तो बड़े रहे और छोटे सुभान अल्लाह हो जाए। मेक सच अ प्लान दैट द ओल्डर वंस रिमेन एज दे आर एंड द यंग वंस बिकम इक्वल टू अल्लाह। अच्छा अच्छा। अपने मन को ऑर्डर से चलाओ। मेक योर माइंड वर्क ऑन योर ऑर्डर। सेकंड में जहाँ चाहो वहाँ मन लग जाए। यू शुड बी एबल टू कनेक्ट योर माइंड वेर एवर यू वॉन्ट इन अ सेकेंड। मन टिक जाए। इट शुड बिकम स्टेबल।
ये एक्सरसाइज करो. परफॉर्म दिस एक्सरसाइज. अच्छा अच्छा. कई जगह बच्चे सुन रहे हैं. द चिल्ड्रन एट मेनी प्लेसेस आर लिसनिंग टू बाप दादा. याद भी कर रहे हैं और सुन भी रहे हैं. दे आर रिमेम्बरिंग हिम एंड ऑल्सो लिसनिंग टू हिम. ये सुन करके खुश भी हो रहे हैं. दे आर ऑल्सो हैप्पी टू हियर दिस. कि साइंस के साधन वास्तव में सुखदाई आप बच्चों के लिए. In fact, the facilities of science are bestowers of happiness for you children. चारों ओर के सर्व खजानों से सदा संपन्न बच्चों को सदा खुश नसीब खुशनमय चेहरे और चलन से खुशी की अंचली देने वाले विश्व कल्याणकारी बच्चों को. To the children from everywhere who are always full of all treasures. To the constantly fortunate world beneficial children who give handful of happiness through their cheerful face and conduct. सदा मन के मालिक बने एकाग्रता की शक्ति द्वारा मन को कंट्रोल करने वाले मन जीत जगत जीत बच्चों को. टू द चिल्ड्रन हु बिकम कॉन्स्टेंट मास्टर्स ऑफ देयर माइंड हु कंट्रोल देयर माइंड थ्रू द पावर ऑफ कॉन्सेंट्रेशन हु बिकम द कॉन्करर्स ऑफ द वर्ल्ड बाय कॉन्करिंग देयर माइंड. सदा ब्राह्मण जीवन की विशेषता पवित्रता की पर्सनैलिटी में रहने वाले पवित्र ब्राह्मण आत्माओं को. To the pure Brahmin souls who always stay in the speciality of Brahmin life, that is, the personality of purity. Sada double light ban farishta jivan mein Brahma baap ko follow karne wale aise Brahma baap saman bachchon ko baap dada ka yaad pyaro namaste. To those who always become double light and follow the father Brahma in the angelic life, to such children who are equal to the father Brahma, रिमेम्बरेंस लव एंड नमस्ते ऑफ बाप दादा. चारों ओर सुनने वाले याद करने वाले सब बच्चों को भी बहुत बहुत दिल की दुआओं सहित याद किया. लॉर्ड्स ऑफ रिमेम्बरेंस एंड लव टूगेदर विद ब्लेसिंग्स फ्रॉम द हार्ट टू ऑल द चिल्ड्रन फ्रॉम एवरीवेयर हु आर लिसनिंग एंड रिमेम्बरिंग बाबा. सर्व को नमस्ते दादियों से. नमस्ते टू एवरीवन. टू द दादीज. ड्रामा में हर एक को अच्छा पार्ट मिला हुआ है. Everyone has received a good part in the drama. Didi ho, dadi ho, dadaye ho, chote bacche ho, bade bacche ho, sabhi ko acha part mila hua hai. Be it didis, dadis, dadas, young children or elder children, everyone has received a good part. Acha lagta hai na apna part. You like your part, don't you? माना कुमारका दादी को अथवा जानकी दादी को या दूसरी दीदी दादियों को भी अपने पार्ट की थोड़ी थोड़ी स्मृति आ रही है. It means दादी कुमारका, दादी जानकी and other दीदी दादीज are remembering their part to some extent. अच्छा लगता है ना अपना पार्ट. बाप दादा भी खुश होते हैं. You like your part, don't you? बाप दादा इज ऑल्सो प्लीज्ड. दादी जी से. तो दादी जी आपके अच्छे सहयोगी है ना. दे आर योर गुड हेल्पर्स aren't they? राइट हैंड्स है ना. दे आर योर राइट हैंड्स aren't they? है ना राइट हैंड. दे आर दैट aren't they? देखो ये सारा ग्रुप ये सब आपके राइट हैंड है. लुक एट दिस होल ग्रुप. All of them are your right hands. कितने अच्छे अच्छे right hand है. They are such good right hands. 15/11/2003 की अव्यक्तवाणी का छठा पेज. देखो आपके भी right hand है. Sixth page of the अव्यक्तवाणी dated 15/11/2003. Look, they are also your right hands. जानकी दादी की तरफ इशारा किया. He indicated दादी जानकी. विदेश की सेवा के भी राइट हैंड है. देर आर ऑल्सो द राइट हैंड्स फॉर द सर्विस अब्रॉड. तीन चार को बुलाओ. कॉल थ्री और फोर ऑफ देम. आप लोगों के ऊपर राइट हैंड्स के ऊपर जिम्मेवारी है. ऑल ऑफ यू द राइट हैंड्स हैव अ रिस्पॉन्सिबिलिटी. निमित्त ये हैं, लेकिन जिम्मेवार आप हो. दीज आर द इंस्ट्रूमेंट्स बट यू आर रिस्पॉन्सिबल. कौन निमित्त है. हु आर इंस्ट्रूमेंट्स. जो तीन चार राइट हैंड्स हैं जानकी दादी के
वो निमित्त हैं, लेकिन आप जिम्मेवार हो। द 3 to 4 राइट हैंड्स ऑफ दादी जानकी आर द इंस्ट्रूमेंट्स, बट यू आर रिस्पॉन्सिबल। विदेश की बहनों से टू द सिस्टर्स अब्रॉड, क्योंकि हैंड्स ही तो काम करते हैं ना। इट इज बिकॉज इट इज द हैंड्स दैट डू द वर्क, डोंट दे। आप देखो शरीर में सबसे ज्यादा काम कौन करता है। लुक व्हाट वर्क्स द मोस्ट इन योर बॉडी, हैंड्स। द हैंड्स, तो आप सब राइट हैंड्स हो। सो ऑल ऑफ यू आर द राइट हैंड्स। और हैंड्स जितना चाहे उतना कर सकते हैं। एंड द हैंड्स कैन डू एज मच एज दे वांट। इन दादियों का काम है मस्तक का काम। द वर्क ऑफ दीज दादीज इज दैट ऑफ द हेड। और आपका हैंड्स का काम है। एंड योर वर्क इज ऑफ द हैंड्स। ये दादियां प्रेरणा देंगी, राय देंगी, डायरेक्शन देंगी, लेकिन करने वाली नहीं है। दे विल गिव इंस्पिरेशन, एडवाइस एंड डायरेक्शन, बट दे aren't गोइंग टू डू इट। आप करने वाला ग्रुप हो। यू बिलोंग टू द ग्रुप दैट डज इट। अभी ये थोड़े ही जाके कोर्स करेंगे। वेल दे won't गो एंड गिव courses। अभी इनका भी पार्ट पूरा हुआ। नाउ इवन their पार्ट इज ओवर। किनका? हुज? दीदी दादियों का भी पार्ट पूरा हुआ कोर्स कराने का। द पार्ट ऑफ दीदीज एंड दादीज ऑफ गिविंग कोर्सेज हैज एंडेड। मधुबन के राइट हैंड्स भी अच्छे हैं। द राइट हैंड्स ऑफ मधुबन आर ऑल्सो गुड। बड़ी बहनों का भी कोर्स कराने का पार्ट्स पूरे हुए। द पार्ट ऑफ द सीनियर सिस्टर्स हु गिव कोर्सेज इज ऑल्सो ओवर। मधुबन के राइट हैंड्स भी अच्छे हैं तो फॉरेन के भी अच्छे। द राइट हैंड्स ऑफ मधुबन एज वेल एज दोज फ्रॉम अब्रॉड आर गुड। कमाल करने वाले। दे आर दोज हु परफॉर्म वंडर्स। बाप दादा खुश होते हैं, देखो एक एक कितना अच्छा रतन है। बाप दादा इज प्लीज्ड थिंकिंग, लुक ईच वन इज सच अ गुड जेम। बाद में सभी की ओर इशारा करते हुए बोला, आप सभी भी राइट हैंड्स हो ना। लेटर ऑन बाप दादा स्पोक इंडिकेटिंग एवरी वन, ऑल ऑफ यू आर ऑल्सो द राइट हैंड्स, aren't यू? राइट हैंड। राइट हैंड। राइट हैंड अर्थात सदा राइट कर्म करने वाले। राइट हैंड्स आर दोज हु ऑलवेज परफॉर्म राइट एक्शंस। कभी भी वेस्ट कर्म करने वाले नहीं। यू aren't दोज हु परफॉर्म वेस्टफुल एक्शंस समटाइम्स। राइट कर्म करने वाले। बट दोज हु परफॉर्म राइट एक्शंस। बाप दादा को अच्छा लगता है, आप सभी श्रृंगार हो। बाप दादा इज प्लीज्ड, ऑल ऑफ यू आर द डेकोरेशन। निमित्त जितने हैं और भी हैं, लेकिन बाप दादा जब देखते हैं सभी एक दो के सहयोगी बन बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं। मेनी ऑफ यू आर इंस्ट्रूमेंट्स एंड देयर आर अदर्स टू, हाउएवर व्हेन बाप दादा सीज दैट ऑल ऑफ यू आर वेरी कोऑपरेटिव विद वन अनदर एंड दे आर परफॉर्मिंग अ वेरी गुड टास्क, खुश होते हैं। ही इज प्लीज्ड। आप निमित्त बनने वालों की प्योरिटी की यूनिटी माने दोनों बातें सारे परिवार को हिम्मत देती है। बोथ द यूनिटी एंड प्योरिटी ऑफ ऑल ऑफ यू हु आर इंस्ट्रूमेंट्स गिव करेज टू द होल फैमिली। पांडव भी है, पांडवों को स्टेज पर बुलाया नहीं है। देर आर ऑल्सो द पांडवस, द पांडवस हैवन बीन कॉल्ड ऑन द स्टेज। लेकिन पांडव भी साथ है। But they are also included. कितना अच्छा सभी ने चांस लिया। All of you took such a good chance. पहुँच गए तो चांस ले लिया। You arrived here, so you took the chance. देखो बाप दादा जब देखते हैं एक एक को तो सोचते हैं इनको बुला के बातें करें। Look, whenever बाप दादा sees each one of you, he thinks I should call this one and talk to him. लेकिन साकार शरीर माना बंधन। हाउएवर फिजिकल बॉडी मीन्स अ बॉन्डेज। साकार शरीर के बंधन में आ गए ना। ही इज बाउंड इन द बॉन्डेज ऑफ द फिजिकल बॉडी, इजंट ही? साकार शरीर के बंधन में इतना कर नहीं सकते। इन द बॉन्डेज ऑफ द फिजिकल बॉडी ही कांट डू सो मच। लेकिन वतन में रहकर कर सकते हैं।
बट ही कैन डू दैट स्टेइंग इन द सटल वर्ल्ड. इसीलिए तो बंधन मुक्त हो गए ना. दिस इज वाई ही बिकेम फ्री फ्रॉम बॉन्डेज डिडंट ही. वहाँ जगह का सवाल नहीं है, समय का सवाल नहीं है. देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ स्पेस एंड टाइम देयर. लेकिन आपको पता है. बट डू यू नो दिस. एक गुप्त बात बताते हैं. आई टेल यू अ सीक्रेट. बाप दादा वतन में ग्रुप्स को बुलाते हैं. बाप दादा इनवाइट्स ग्रुप्स ऑफ चिल्ड्रन टू द सटल वर्ल्ड. क्या? व्हाट? यहाँ तो हुजूम आ जाते हैं. अ क्राउड ऑफ चिल्ड्रन कम्स हियर. कहाँ? वेयर? माउंट आबू में हुजूम के हुजूम आ जाते हैं. बहुत बड़ी ग्रेट गैदरिंग्स हो जाती है. इन माउंट आबू अ बिग क्राउड कम्स हियर. देयर इज अ वेरी बिग गैदरिंग. लेकिन वहाँ छोटे छोटे ग्रुप्स को बुलाते हैं और उनसे रूहानियत भी करते हैं. बट ही इनवाइट स्मॉल ग्रुप्स देयर एंड ऑल्सो हैज अ स्पिरिचुअल चिट चैट विद देम. बातचीत भी करते हैं. ही ऑल्सो टॉक्स विद देम. जैसे साकार में याद है ब्रह्मा बाप ने एक एक ग्रुप को अपने पास भोजन पर बुलाया. डू यू रिमेम्बर इन द डेज दैट ही वॉज प्रेजेंट इन अ कॉर्पोरियल फॉर्म फादर ब्रह्मा इन्वाइटेड ईच ग्रुप टू ईट विद हिम. याद है? डू यू रिमेम्बर दिस? ऐसे बाप दादा वतन में जरूर बुलाते हैं. इन द सेम वे बाप दादा डेफिनेटली इन्वाइट्स यू टू द सटल वर्ल्ड. लेकिन साकार में नहीं कर सकते. बट ही कांट डू दैट इन द कॉर्पोरियल फॉर्म. अच्छा मधुबन के कितने अच्छे अच्छे सेवाधारी बैठे हैं. अच्छा सो मेनी गुड सर्विसेबल वंस ऑफ द मधुबन आर सिटिंग हियर. देखो कितने अच्छे अच्छे डिपार्टमेंट के बैठे हुए हैं. लुक द पीपल ऑफ सच गुड डिपार्टमेंट्स आर सिटिंग हियर. डबल फॉरेनर्स देखो कितने अच्छे अच्छे हैं. डबल फॉरेनर्स लुक देयर आर सच गुड पीपल. माताएं देखो सभी अच्छे से अच्छी हैं. लेकिन सभी को कैसे बुलाएं? लुक द मदर्स आर द बेस्ट ऑफ ऑल. बट हाउ कैन बाबा कॉल ऑल ऑफ यू. कहाँ? वेयर? है वतन में या स्टेज पर? साकार में सभी को कैसे बुलाएं? हाउ कैन ही कॉल एवरी वन इन द सटल वर्ल्ड और ऑन द स्टेज इन द कॉर्पोरियल फॉर्म. क्यों वतन में क्यों नहीं बुला सकते सबको? वाई कांट ही कॉल एवरी वन इन द सटल वर्ल्ड. वतन में आने वालों की स्टेज भी कैसी चाहिए? हाउ शुड द स्टेज ऑफ दोज हु गो टू द सटल वर्ल्ड बी? सूक्ष्म स्टेज चाहिए. दे शुड हैव अ सटल स्टेज. तो सब तो सूक्ष्म स्टेज एक साथ नहीं बन सकेंगे. नॉट एवरी वन विल हैव द सटल स्टेज टूगेदर. जो जो सूक्ष्म स्टेजधारी बनते जाते हैं उनको बाप दादा ग्रुप ग्रुप बाई ग्रुप करके बुलाते जाते हैं. दोज हु अटेन द सटल स्टेज बाप दादा कीप्स इनवाइटिंग देम ग्रुप वाइज. तो सभी को कैसे बुलाएं? सो हाउ कैन ही इनवाइट एवरीवन? सभी स्टेज पर आ सकते हो. कैन एवरीवन कम ऑन द स्टेज? नहीं आ सकते. नो यू कांट. अच्छा है. इट इज गुड. मधुबन की आकर्षण सभी को छत्र छाया का काम कराती है. द अट्रैक्शन ऑफ मधुबन वर्क्स लाइक अ कैनोपी ऑफ प्रोटेक्शन फॉर एवरीवन. जब पहुंच जाते हैं तो कितना अच्छा अनुभव करते हैं. When you arrive here, you have such a good experience. अच्छा, ओम शांति. अच्छा, ओम शांति.